फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल क्रिस्टल ब्यूटी रेमेडीज़। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और हेल्दी होंगे फ्रेंड्स। और कोरोना वायरस के लिए ना जितना हो सके उतना प्रिकॉशन ले रहे होंगे आप सब, तो आई होप आप सब बहुत ही सेफ होंगे। आज का वीडियो ना कोल्ड एंड कफ के बारे में है। नॉर्मल कफ एंड कोल्ड हो जाता है ना, उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, नेचुरली कैसे हम ठीक कर सकते हैं। कोई मेडिसिन वगैरह यूज की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। घर के इंग्रेडिएंट्स के साथ ही हम हमारी नॉर्मल कफ एंड कोल्ड को कैसे दूर कर सकते हैं, वही आज हम देखेंगे फ्रेंड्स। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके वीडियो को सब्सक्राइब करें क्रिस्टल ब्यूटी रेमेडीज़ को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नॉर्मल कफ हो जाता है ना, कोल्ड हो जाता है और रनी नोज़ होता है, किचन में से ही चीज़ों को लेकर अपनी सर्दी को ठीक कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा होता है ना, तो प्लीज़ आप डॉक्टर को दिखा देना है अब, क्योंकि ना हमें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। अगर आपको पता है कि आपको नॉर्मल कोल्ड एंड कफ हुआ है तो आप ये सारी चीज़ों का यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स। ये बहुत ही सेफ इंग्रेडिएंट्स है और आपका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है फ्रेंड्स। इसके के लिए ना 3 ही इंग्रेडिएंट चाहिए फ्रेंड्स, अपने किचन में हमेशा अवेलेबल रहता है। तो ये लेमन, आपको क्या करना है, एक बड़ा वाला ही लेमन लेना है फ्रेंड्स। और आप क्या कर सकते हो, अगर आपके पास ये बड़ी वाली लेमन ना हो तो आप छोटी वाली लेमन 2 ले सकते हो फ्रेंड्स। और इसे हमें क्या करना है, स्लाइस में कट कर देना है फ्रेंड्स। इसे सर्कल वाइज इसे स्लाइस करके कट कर देना है। हमारी बॉडी को भी सूदिंग सा एक इफेक्ट देता है फ्रेंड्स। लेमन लेना है फ्रेंड्स। एंड दूसरा इंग्रेडिएंट है जिंजर। हमें ना फ्रेश जिंजर लेना है फ्रेंड्स और जिंजर को ना पीसेस में अच्छी तरह से कट कर देना है। इसे अच्छी तरह से वॉश करके ना हमें क्या करना है, कट कर देना है फ्रेंड्स। और ये ना जिंजर ना बहुत ही अच्छा रहता है, हमारे कॉमन कोल्ड एंड कफ को ना ठीक करता है फ्रेंड्स। और जिंजर हेल्प करता है हमारे रनिंग एंड ड्रिपिंग नोज को ना, ये ड्राई आउट करता है फ्रेंड्स। इसमें ना बहुत ही ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट रहता है, जो बड़ी प्रोसेस को ना ये स्पीड अप करता है। तो ये 100% इफेक्टिव रहता है फ्रेंड्स जिंजर। और थर्ड इंग्रेडिएंट है ना, रॉ हनी लेना है फ्रेंड्स। ना प्योर हनी हो सकता है ना, उतना ही अच्छा है फ्रेंड्स। एक मैजिकल इंग्रेडिएंट रहता है फ्रेंड्स कोल्ड एंड कफ के लिए, इंस्टेंटली रिलीफ देता है कफ से। तो इसे हमें क्या करना है, 1/2 कप लेना है फ्रेंड्स। और ये तीनों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। हनी में ना हमें क्या करना है, ये जिंजर एंड लेमन, इसका जो स्लाइसेस रहता है ना लेमन का, इसे हमें अच्छी तरह से इसमें डालना है। और जिंजर का छोटा छोटा पीस करके हमें इस हनी में डालना है फ्रेंड्स। और इसे ना अच्छी तरह से मिक्स करके आप स्टोर कर सकते हो, इसे खा सकते हो फ्रेंड्स। जब आप इसे इस तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया होगे ना, तब आपको क्या करना है, जब चाहो आप थोड़ा सा निकाल कर खा सकते हो फ्रेंड्स। ये 100% इफेक्टिव रहता है, ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाएगा फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही एक रामबाण की तरह काम करेगा कोल्ड एंड कफ के लिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाना चाहते हो, को इसे बनाना है, अगर आपको थोड़ा थोड़ा करके बनाना है ना, 1/2 लेमन जूस एंड 1 पीस जिंजर का और 2 टीस्पून हनी। हनी हमेशा ज़्यादा होना चाहिए फ्रेंड्स क्वांटिटी में। तो ये तीनों को आप मिक्स करके आप पी सकते हो फ्रेंड्स, लेकिन खाली पेट लेना है आपको। और हाँ फ्रेंड्स, जिंजर को ना आप हमेशा चबाकर खाना है आपको, और तभी ही आप जिंजर का जो सारे गुण रहता है ना, वो आ सकते हैं हमारे बॉडी में। को क्या करना है, आपको स्लाइस नहीं करना है। जब आप थोड़ी क्वांटिटी में बनाओगे तो आप उसका जूस निकाल कर उसे पी सकते हो। तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करके पियोगे ना, तो आपको इंस्टेंटली रिजल्ट मिलेगा फ्रेंड्स। जो आपका ड्रिपिंग एंड रनिंग रोज होता है ना, वो इंस्टेंटली ड्राई आउट हो जाएगा जिंजर के कारण, इसलिए। और आपका जो कोल्ड का प्रॉब्लम रहता है ना, वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। आज का वीडियो कोल्ड एंड कफ के बारे में। अगर आपको कॉमन कोल्ड एंड कफ हुआ है ना, तो ये बहुत ही अच्छे से काम करेगा फ्रेंड्स। तक आपका कोल्ड कफ कम नहीं हो जाता, तब तक आपको पीना है फ्रेंड्स। और ये इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं रहता है। आप ये बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है ना। आपको मेरी ये कोल्ड कफ वाला वीडियो अच्छी लगी, मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट टाइम मैं बहुत ही अच्छी वाली वीडियो के साथ वापस आऊँगी। तब तक के लिए टेक गुड केयर ऑफ़ योर हेल्थ। बाय बाय।